अस्सलाम वालेकुम। तो देखिए इधर मैं आज खाने में बनाई हूँ पुलाव और इधर है चिकन। देखिए कितना टेस्टी दिख रहा है। और इधर मैं बनाई हूँ पूरी और इधर है रूअफ़ज़े का शरबत। तो आप लोगों को भी खाना है तो आ जाइए। चलिए मिलता है अगले वीडियो में। बाय। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाय।